एक लोमड़ी और एक मजदूर मिलकर रेगिस्तान में छोटा सा घर बनाते हैं। लोमड़ी रोज दूर से लकड़ियां और फल लाती है, जबकि मजदूर दिन भर पत्थर जमा करता है। दोनों मिलकर मेहनत से सुंदर घर तैयार कर लेते हैं। घर के सामने छोटी सी झील भी होती है, जिसमें वो शाम को बैठकर सुकून महसूस करते हैं। एक दिन अचानक तेज आंधी और तूफान आता है। झील का पानी भर जाता है और घर टूटकर गिर जाता है। मजदूर उदास हो जाता है और लोमड़ी उसे तसल्ली देती है कि हम दोबारा बना लेंगे। दोनों मुस्कुराकर फिर से काम शुरू कर देते हैं। फिर लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना।